उपजहि एक संग जग माहि, जलद जोंक जिमि गुण बिलगाहि। सुधा सुरा समसाद असाधु, जनक एक जग जलधि अगाधु। दोनों संत और असंत जगत में एक साथ पैदा होते हैं, पर एक साथ पैदा होने वाले कमल और जोंक की तरह उनके गुण अलग अलग होते हैं। कमल दर्शन और स्पर्श से सुख देता है, किंतु जोंक शरीर का स्पर्श पाते ही रक्त चूसने लगती है। साधु अमृत के समान और असाधु मदिरे के समान है। दोनों उत्पन्न करने वाले जगत रूपी अगाध समुद्र एक ही हैं। शास्त्रों में समुद्र मंथन से ही अमृत और मदिरा दोनों की उत्पत्ति बताई गई है। भाला न भाला निज निज कर दूती, लहत सुजस अपलोक विभूति। सुधा सुधा कर सुरसर साधु, गरल अनल कलिमल सरी व्याधु। गुण अवगुण जानत सब कोई, जो जही भावनी के तही सोई। भले और बूढ़े अपनी अपनी करनी के अनुसार सुंदर यश और अभयश की संपत्ति पाते हैं। अमृत, चंद्रमा, गंगा जी और साधु एवं विष, अग्नि, कलयुग के पापों की नदी अर्थात कर्मनाशा और हिंसा करने वाली व्याध, इनके गुण अवगुण सब कोई जानते हैं, किंतु जैसे जो भाता है वैसे ही अच्छा लगता है। भलो भलाई पहलहि, लहे निचाये नीच। साधु सराही अमरता, गरल सराही मीच। भला भलाई और ग्रहण करता है और नीच नीचता को ही ग्रहण किए रहता है। अमृत की सराहना अमर करने में होती है और विष की मरने में। खलदा गुण साध गुण गाहा, उभय अपार उदधि अबगाहा। ते ते कछु गुण दोष बखाने, संग्रह त्याग न बिनु वह जाने। दुष्टों के पापों और अवगुण की और साधु के गुणों की कथाएं दोनों ही अपार और अथाह समुद्र है। इसी से कुछ गुण और दोषों का वर्णन किया गया है, क्योंकि बिना पहचाने उनका ग्रहण या त्याग नहीं हो सकता। भले बूझ सब विधि उपजाए, गनि गुण दोष वेद बिलगाए। कहे वेद इतिहास पुराना, विधि प्रपंच गुण अवगुण साना। भले बुरे सभी ब्रह्मा के पैदा किए हुए हैं, पर गुण और दोष की विचार कर वेदों ने उनको अलग अलग कर दिया है। वेद, इतिहास और पुराण कहते हैं कि ब्रह्मा की यह सृष्टि गुण अवगुणों से सनी हुई है।